नमस्कार भाई लोग, मैं फिर एक नया वीडियो के साथ में आया हूँ। वो है थर्मोस्टेट, सेलेक्ट बटन, आउटलेट प्लस हैंड शावर वाल। ओके, ये चार आइटम कैसे लगाते हैं मैं वो बताने के लिए जा रहा हूँ। ओके, मैं थर्मोस्टेट के लिए मेजरमेंट ले चुका हूँ। ये 120 है थर्मोस्टेट। उसके बाद सेलेक्ट बटन के लिए 140। ओके, उसके बाद यहाँ पे आउटलेट के लिए आप लोग को 1000 लेने का, शावर बार का हाइट 190 रहने का। ओके, मैं अभी आइटम एक बाय एक आप लोग को बताता हूँ। ओके, देखिए ये थर्मोस्टैटिक मिक्सचर्स है। ओके, थर्मोस्टैटिक मिक्सचर्स का कोड नंबर यहाँ पे रहता है। ओके, सेलेक्ट शावर सेलेक्ट बोल के बोलते हैं। ओके, सेलेक्ट शावर सेलेक्ट का आइटम के बारे में मैं बताने के लिए जा रहा हूँ। ओके, ये थर्मोस्टैटिक मिक्सचर्स हो गया। और ये आइटम है 3 बटन्स। ओके, सेलेक्ट 3 बटन्स। ओके, ये दोनों आइटम मैं यहाँ पे फिक्स करके आप लोग को बताता हूँ। ओके, आप लोग देखते रहिए। ये आइटम्स यहाँ पे डमी लगा रहा हूँ मैं। वर्किंग मॉडल में आई बॉक्स आता है, आई बॉक्स के अंदर आइटम फिक्स होता है। ओके, स्प्रिंग लगाने का। ओके, उसके बाद यहाँ पे आएगा। ओके, ओके, करेक्ट है। ओके, यही वीडियो आउटलेट फिक्स करने जा रहा हूँ। आउटलेट का कोड नंबर देखिए यहाँ पे 36732। ओके, फिक्स फिट है ये। ओके, इसमें देखिए ये पाइप मैंने पहले भी बता चुका हूँ बहुत बार। ये स्क्वायर वाला है, मैंने दूसरा राउंड वाला वो वाला तब मैं लगा चुका हूँ। ये पाइप है, ये पाइप यहाँ पे मेरा यूज़ नहीं होता है, आप लोग के लिए यूज़ होता है। ये पाइप है, ये पाइप आप लोग के लिए यूज़ होता है। यहाँ पे एल्बो लगेगा, एल्बो में ये टाइट कटिंग करके टाइट करने का है। ओके, ध्यान देके कटिंग करने का, छोटा नहीं करने का, लंबा होएगा प्रॉब्लम नहीं है, बाद में भी कटिंग कर सकते हैं। ओके, वो हिसाब से कटिंग करने का। ओके, ये आउटलेट का मैंने कोड नंबर बता दिया। अब यहाँ पे मुझे वो पहले का एल्बो का जगह पे मैंने एक दूसरा एल्बो लिया है, वो लगाने का मेरे को यहाँ पे, क्योंकि मैं यहाँ पे डम्मी यूज़ कर रहा हूँ, उसकी वजह से ये लगाने का है।
इसको कैप लगा देने का। देखिए शावर बार का कोड नंबर यहाँ पे सिटोरिया का 36735। ओके 36735 ऐसे वाला बहुत मॉडल है, वो आप लोग लगा सकते हैं। ओके इसका हाइट 2 मीटर है टॉप में। ओके इसका होल टू होल आपको 9.15 रहता है। ओके 9.15 90.15 सेंटीमीटर यहाँ पे देखने का 90.15 सेंटीमीटर। ओके इसका टॉप लेवल बोलेगा तो आप लोग को 120 रहता है 2 मीटर। ओके 200 इसका टॉप, लेकिन होल बोलेगा तो 96 में रहता है, टॉप उसको 200 में आता है। आपको पता नहीं चलेगा तो ये ऊपर साइड थोड़ा बड़ा रहता है, नीचे साइड होस का जैसा छोटा रहता है। ओके वो हिसाब से आप लोग ऊपर का मालूम पता चलेगा। ओके उसके बाद यहाँ पे देखिए ये 2 पॉइंट है, लेग पॉइंट ऊपर साइड में 2 होल है, वो उसका हिसाब से ऐसे लगाने का। ओके ऐसे लगा के उसके बाद यहाँ पे एक मैंने बोला था ये स्क्रू कैप है यहाँ पे लगेगा। ओके उसके बाद नीचे के लिए भी सेम पोजीशन है, ये लेग यहाँ पे लगेगा। ओके उसके बाद इसको ओके अभी थोड़ा लेवल देखने का, इसको लेवल मारने बाहर से क्लोज करने वाला एक हो जाता है। ओके ये भी लग गया। ओके अभी हैंड शावर और पे ये वॉशर लगाने का, यहाँ पे आप इसको यहाँ से टाइट करने का। उसके बाद देखिए वॉशर दोनों बाजू चाहिए, तो दोनों बाजू ऐसे टाइट करेगा तब आप लोग को यहाँ से लीकेज नहीं आने का। ये वॉशर यहाँ पे लगा के इसको ऐसे टाइट करें। ओके उसके बाद इसको यहाँ से ऐसे लगाने का, ये नीचे ऊपर भी होएगा, इसको ऐसे भी नीचे ऊपर कर सकते हैं। ओके ये वीडियो के माध्यम से आप लोग ने आउटलेट, शावर बार, थर्मोस्टेट और सेलेक्ट बटन फिक्स कर सकते हैं। ओके थैंक यू वेरी मच।